चिंगारी कोई भड़के तो सावन उसे बुझाए, सावन जो आग लगाए तो उसे कौन बुझाए। मझधार में नैया डूबे तो माझी पार लगाए, माझी जो नाव डुबोए तो उसे कौन बचाए। जी हाँ दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। ये जो लाइन है वो सटीक बैठती है। ईश्वर के बाद पृथ्वी पर अगर किसी को ईश्वर या भगवान समझा जाता है तो वो डॉक्टर है, वो चिकित्सक है, जो आपका इलाज करते हैं। दोस्तों, अभी हाल ही में भारत में बने 4 कप सिरप पीने से गाम्बिया में 66 बच्चों की मौत का मामला गरमा गया है। भारत में बने 4 कप सिरप जो गाम्बिया में, उनको पीने से 66 बच्चों की मौत का प्रकरण सामने आया है। लोगों की कोशिश रहती है, अगर कोई तकलीफ, कोई परेशानी, कोई बीमारी होती है तो वो डॉक्टर के पास जाता है। डॉक्टर रिकमेंड करता है, दवाइयाँ लिखता है। आपको बीमारी है, आपको अगर दर्द है और डॉक्टर ने दर्द की दवाई लिखी है और वो दर्द की दवाई लेने के बाद आपको और दोगुनी परेशानी हो जाए तो उसमें दोष किसका होगा। दोस्तों, 4 कप सिरप जिनको WHO ने बैन किया, गाम्बिया में उनको पीने से मामला सामने आया है कि 66 बच्चों की मौत हो गई। भारत में बने 4 कप सिरप पीने से जो 66 बच्चों की मौत का मामला सामने आया है, तो WHO की चेतावनी के बाद सरकार जांच में जुट गई है। आइए हम बताते हैं आपको वो कौन कौन सी कप सिरप है। WHO के अलर्ट के अनुसार 4 कप सिरप में प्रेमेथाजिन ओरल और मैग्रीफ एंड ओल्ड कप सिरप शामिल है। चेतावनी में कहा गया कि इसे तैयार करने वाली कंपनी ने इन दवाइयों की सुरक्षा और गुणवत्ता पर WHO को कोई गारंटी नहीं दी है। गाम्बिया में रेड क्रॉस सोसाइटी के साथ मिलकर पूरे देश से इन कप सिरप को हटाने का अभियान जारी कर दिया है और WHO ने कहा है कि ये कप सिरप और बाकी जिन देशों में है वो भी सतर्क रहे, वो भी सावधान रहे और इन कप सिरप को हटा दीजिए। इन चारों कप सिरप के डायरेक्टर में से एक नरेश कुमार गोयल ने कहा है कि हम स्थिति का पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं। हम खरीदार के साथ मिलकर वास्तविक स्थिति का पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं। इसी बीच दिल्ली के मधुकर रेनबो चिल्ड्रन हॉस्पिटल के बाल रोग विशेषज्ञ पवन कुमार ने कहा है कि इन सभी दवाइयों में डाइथिलीन ग्लाइकोल का इस्तेमाल अवैध मिलावट के रूप में किया गया है। इसके परिणाम स्वरूप लोगों की किडनी और न्यूरोलॉजिकल समस्या का सामना करना पड़ता है। जांच में आया कि जिन 66 बच्चों की जिनकी मौत हुई है, उन सब ने इनमें से किसी ना किसी एक सिरप का इस्तेमाल किया था और उसके करने से उनकी किडनी को इफेक्ट किया और किडनी के इफेक्ट के बाद उनकी यह हालत पहुंची और उनकी यह दुर्दशा हुई। ये एक ऐसा टॉक्सिन है जो किडनी पर बहुत बुरा असर डालता है। अपने थोड़े से लालच में आकर हम किसी की जान जोखिम में नहीं डालनी चाहिए। ये जांच का विषय है और इसकी जांच होनी भी चाहिए, क्योंकि बच्चों की मौत से जुड़ा हुआ मामला है। WHO ने इसका संज्ञान लिया है। हमें हमेशा सतर्क और सावधान रहना चाहिए।